हेलो दोस्तों, आज हम टेम्परेचर जैसे गेम बना रहे हैं। चलो बनाते हैं। सबसे पहले अपन लोग इस मंचिंग इंजन में आते हैं। उसमें सबसे पहले आप लोग अपना अकाउंट बना लीजिएगा। आगे जैसे अपन लोग सूर्या ऐप से आप बना लीजिएगा। सबसे पहले अपन लोग अब आते हैं, अपना प्रोजेक्ट बनाते हैं। प्रोजेक्ट में क्लिक करिए, उसके बाद अपना नाम रखते हैं, क्या रखें, बिगनर टू एडवांस लगते हैं। इससे अपन लोग का ये शुरू होने वाला सीरीज, इसको आप देखना मत भूलिएगा। इसमें आपको पूरा स्टेप से आपको गेम बनाना बताया जाएगा। सबसे पहले अपन लोग प्रोजेक्ट बना चुके हैं, सबको क्लियर मारते हैं। उसके बाद अपन लोग सेव करते हैं प्रोजेक्ट सेटिंग से। इनको आप देखते रहिए, एक्सपोर्ट से आप अपना प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट कर पाएंगे और गूगल प्ले स्टोर में डाल पाएंगे। इसलिए आराम से देखते रहिए। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है जिसको आप अपने से देखते रहिएगा। ये शॉर्ट वीडियो इसलिए अपन लोग अपने कम बताएंगे। ये देखिए, आपको बहुत सारे इसमें ऑप्शन मिलेंगे। वो अक्सर लाइक पार्टी का आप अपने गेम में उपयोग कर सकते हैं आसानी से। ये लैंड टेक्स्ट, ये ऑब्जेक्ट्स में आप जाएंगे, ऑब्जेक्ट में जाएंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ मिलेंगे, जैसे रॉक, ट्रीज, नेचर, सिनेरियो, ये सब अपने गेम में आप उपयोग कर सकते हैं। वेपन्स भी है, गन्स, टूल्स, ऑब्जेक्ट, एनिमेटेड मॉडल्स में ज़ॉम्बी कैरेक्टर्स, क्यूब्स, स्फीयर, ये सब आप अपने गेम में उपयोग कर सकते हैं आसानी से। या सब कुछ फ्री है इसमें जिंगल में, इसको आप गूगल प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले अपने गेम में क्यूब ऐड करते हैं, इसकी पोजीशन को रिसेट मारते हैं। रिसेट यहाँ पर ऑप्शन है, रिसेट मारेंगे। इसके बाद अपन देखते हैं इसका, फिर इसको अपन लोग एक स्केल से इसका साइज डिक्लेयर करते हैं, 55 करते हैं इसकी साइज। इससे अपन को अच्छा एक ग्राउंड मिलेगा, जिससे अपन लोग को टेम्परेचर का अच्छा व्यू मिलेगा दौड़ने के लिए। इसको नाम रख देते हैं ग्राउंड, क्योंकि अपना ग्राउंड होने वाला है। इसमें अपन लोग और अच्छा मैप बनाएंगे, अनलिमिटेड मैप, इसलिए देखना मत भूलिएगा और ज़्यादा। इसको इस तरह बॉडी आ देते हैं जिससे कि हिले ना गेम के अंदर। इसके बाद अपन इसको होमोग्राफिक देते हैं, इसको अपन लोग कलर देते हैं। फिल्टर मटेरियल में जाके इसका टेक्सचर अपन लोग घास वाला देते हैं, जिससे अच्छा आसानी से रहे, घास अच्छा दिखेगा अपना। उसके बाद अपन लोग इसको यू सोर्स में जाकर इसको वाइड करते हैं, इसका अच्छा से व्यू देखते हैं, इसको 5 कर देते हैं, जिससे अपन को अच्छा व्यू आए। गेम में जाके देखते हैं कि अब कैसा व्यू आ रहा है। गेम में अभी कैमरा सेट नहीं है, वो कैमरा सेट करते हैं। चलो करते हैं। कैमरे में गए, इसका ट्रांसफॉर्म में गए, इसको रिसेट मारे, अच्छे से आ गया। अपने ग्राउंड में गए, इसको फिर से रिसेट मारते हैं, इसकी स्केल को सही आ जाएगा। अब आया सही, इसको पोजीशन क्लियर मारते हैं, अच्छे से करते हैं, देखते हैं सही आ रहा है। अब सही आ रहा है, कैमरा देखिए अच्छा दिख रहा है, व्यू अच्छा दिख रहा है। अब क्या करें, करते हैं सब कुछ, अब सही दिख रहा है। अब आते हैं अपने कैरेक्टर को लेते हैं। कैरेक्टर अच्छा है, याला कैरेक्टर अच्छा लगा अपन को, तो याला कैरेक्टर अपन लोग ले रहे हैं। ये बोर्ड की आ गया अपना कैरेक्टर, इसका नाम रखते हैं आप लोग प्लेयर, क्योंकि अपना ये प्लेयर होने वाला है गेम का। आसानी से सब कुछ करिएगा, पोजीशन इस्तेमाल दिए, सब कुछ आप कर लीजिएगा। उसके बाद अपन लोग आते हैं इसकी फिजिक्स में आए, फिजिक्स में इसको कैरेक्टर वर्क दे, जिससे कि अपना प्लेयर गेम को पता चले कि अपना प्लेयर है। उसके बाद अपन लोग आए, इसको कोलिजन दे देंगे, जिससे कि वो ग्राउंड के आर पार ना जाए। ये कोलिजन आ गया, इसके में देख लीजिए आसानी से कोलिजन आ गया। इसके जो ग्रीन दिख रहा है कोलिजन होता है। अब कैमरा को चार्ज बनाते हैं प्लेयर का, किससे वो पीछे जाए उसके प्लेयर के। अब इसकी पोजीशन को देख लीजिए कैसे करना है, अच्छे से इसकी पोजीशन को बनाते रहिए, जिससे कि हमारा प्लेयर अच्छा दिखे गेम में। देखिए अभी अच्छा नहीं दिखा, थोड़ी सी और अच्छा बनाते हैं, लगभग इसके पोजीशन को अच्छी करते हैं, जिससे कि अच्छा पोजीशन लगे, प्लेयर अच्छे से दिखे गेम में टेम्परेचर जैसे। और अच्छे से पोजीशन रखते हैं, रखिए अच्छे से, लगभग सही आ गया। देखिए सेटिंग देखते रहिएगा। अगला पार्ट देखने के लिए लाइक और